आज मैं आपके लिए एक व्रत की रेसिपी लेकर आई हूँ, साबूदाना की खिचड़ी। ये वैसे बहुत अच्छी होती है, आप एक बार जरूर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। आइए देखिए हमें इसके लिए क्या क्या सामान चाहिए। ये 150 ग्राम मैंने यहाँ पे साबूदाना लिया है। ये एकदम अलग अलग हो चुका है। ये कप से एक कप था। कप से मैंने मेजरमेंट किया था तो ये एक कप था। इसे मैंने आधे कप पानी के अंदर भिगो के रखा था और ये पानी सारा इसने सोख लिया है, तो अभी इस तरह सा हो गया है। ये 2-3 हरी मिर्च लिए, हरा धनिया कटा हुआ, आधा छोटा चम्मच जीरा, 1 चुटकी हल्दी पाउडर, ये सेंधा नमक है। ये व्रत के लिए बना रहे हैं तो हम ये यूज़ करेंगे। अगर आप वैसे बनाएं तो आप कोई सा भी नमक यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये मूंगफली के दाने लिए हैं। अगर आप चाहें तो इसमें आलू भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसके अंदर घी डाल के गर्म होने के लिए रख दिया है पैन में। अब इसमें सबसे पहले हम मूंगफली को फ्राई करेंगे। अभी थोड़ा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ये मूंगफली के दाने डाल देंगे। इसे फ्राई कर लेंगे अच्छे से एकदम लाल होने तक। ये एकदम लाल हो चुके हैं। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब इसके अंदर हम ये जीरा डाल देंगे, साथ में हरी मिर्च भी डाल देंगे, हल्दी भी डाल देंगे। अभी चलो साबूदाना भी डाल देंगे। अब साथ में ये मूंगफली के दाने भी डाल देंगे और नमक भी डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम गैस कम कर लेंगे और इसे 2 मिनट के लिए पकाएंगे। खिचड़ी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम गैस बंद कर देंगे, इसे प्लेट में निकाल देंगे और इसमें हरा धनिया भी डाल देते हैं। हमारी साबूदाने की खिचड़ी बनके तैयार हो चुकी है। अब इसे गरम गरम खा सकते हैं हम। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मुझे लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच।